नमस्कार, स्वागत है आपका डेली डायरी न्यूज में। यूपी के अंतिम 2 चरणों के मतदान बाकी हैं। ऐसे में अब बयानबाजी को लेकर कोई भी पीछे नहीं है। अपने विवादित बयानों के लिए चर्चित समाजवादी पार्टी के नेता आजम खान एक बार फिर बड़ी टिप्पणी कर दी है। उन्होंने कहा है कि बीजेपी मुस्लिम वोटरों को कुत्ते का पिल्ला समझती है। गौरतलब है कि बुर्के में वोटरों की जांच के मसले पर यूपी की राजनीति गर्म हो गई है। इन सब के बीच एक दूसरा बयान भी आजम खान ने मुलायम सिंह यादव को लेकर दिया है। उन्होंने कहा है कि मुलायम सिंह यादव ने चुनाव प्रचार नहीं किया, इससे सपा और कांग्रेस के गठबंधन को नुकसान पहुंच सकता है। समाजवादी कुनबे में कलह को लेकर कई तरह की चर्चाएं जारी हैं।